ये डाइकिन का 1.5 टन का एसी दोस्तों, कस्टमर ने बोला सेक्शन डिस्चार्ज का वाल को हटा करके कोई और जुगाड़ लगा दो, क्योंकि सेक्शन डिस्चार्ज का दोनों वाल लीकेज था। तो दोस्तों हम यहाँ पे देखिए सेक्शन डिस्चार्ज का जो पाइप था उसको मैंने डायरेक्ट कर दिया है और इसमें एक मैंने पिन वाल लगा दिया। ठीक है, पिन वाल मैं इसीलिए लगाया हूँ ताकि उधर से मैं गैस डाल सकूँ, समझ गए। और एक चीज़ और मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि आप लोग कभी ऐसा डायरेक्ट किए हो कि नहीं, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। बाकी वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, फेसबुक पेज से पेज को फॉलो कर लेना। ठीक है दोस्तों, वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है। यहाँ पे देखिए दोनों वाल को मैंने काट करके हटा दिया है। हमें पता है कि दोस्तों कि अगर इसमें गैस स्टोर करेंगे तो नहीं होगा, पूरा गैस उड़ाना पड़ेगा अगर कहीं और ले जाना हो तो। लेकिन कस्टमर ने बोला हमको उसको कहीं भी नहीं लेके नहीं जाना है। ठीक है, थैंक यू सो मच।